नमस्कार दोस्तों, मैं अपने YouTube चैनल नियर द योगा में आपका स्वागत करता हूँ। मेरा आज का विषय है खर्राटा। खर्राटा एक ऐसी समस्या है जो आपको आगे चलकर हार्ट का प्रॉब्लम तो देता ही है, लेकिन सबसे दुखद पहलू है यह सामाजिक और पारिवारिक स्तर पर भी आपको शर्मिंदगी महसूस करवाता है। खास करके तब जब आप खर्राटा मार के सोते रहते हैं और जब आपके साथी, आपके परिवार के लोग, आपके बच्चे, आपके मित्र जो आपके बगल में सोते रहते हैं वो आपको उठा देते हैं कि आप उठें और हमें सोने दें, क्योंकि आपके कारण हमारी नींद डिस्टर्ब हो रही है। तो उस समय आपको अंदर से गुस्सा आता है, लेकिन फिर आपको समझ में आती है कि यह सचमुच कह रहा है या कह रही है, क्योंकि मेरे कारण से इसका नींद डिस्टर्ब हो रहा है। फिर आपको शर्मिंदगी महसूस होती है और आप अपने आप पर तो साथियों, इसका निदान जो है योग, सुजोग का कुप्रेशर और नस्य क्रिया के द्वारा आप अपने इस विकट समस्या को 100% इसका इलाज आप कर सकते हैं। और मैं खुद इसका भुक्तभोगी हूँ। मुझे पिछले 20-25 साल से खर्राटा का समस्या था, लेकिन यही तीनों को अपना करके मैं खर्राटा से बिल्कुल मुक्त हो गया हूँ। पहले मैं थोड़ा अपना संक्षिप्त परिचय दे दूँ। मैं 1996 में बिहार योग विद्यालय मुंगेर, जो विश्व का सबसे विख्यात योग आश्रम है, उससे मैं योग का सर्टिफिकेट प्राप्त किया। वहाँ निरंतरन मैं 4-5 साल रहा ही हूँ आश्रम में। उसके बाद विश्वविख्यात विश्वरूप राय चौधरी से मैंने एडवांस ट्रेनिंग ऑन न्यूट्रिशन थेरेपी का कोर्स किया, जो मलेशिया के लिंकन यूनिवर्सिटी से सर्टिफिकेट मिलता है उसमें पास करने के बाद। उसके बाद जगमोहन सचदेवा, जो विश्व के जाने माने चेहरा है अकुप्रेशर के क्षेत्र में, उनसे मैंने मास्टर डिग्री प्राप्त किया अकुप्रेशर में। तो यह मेरा परिचय है। और खर्राटा के विषय में जैसा मैंने आपको बताया कि 3 चीज़ आपको करना है: योग का अभ्यास और सुजोग का कुप्रेशर का कुछ पॉइंट लगाना है और आपको नस्य क्रिया। ये 3 चीज़ जो मैंने किया अपने जीवन में, वही आपको बता रहे हैं। तो इसको जब आप अपनाएंगे तो निश्चित रूप से आप खर्राटा से मुक्त हो जाएंगे। अगर मेरे ऊपर आपको भरोसा नहीं है तो आप इसे प्रयोग के तौर पर 7 दिन इसका अभ्यास करके देखिए। तो जैसे ही आप पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन अभ्यास करेंगे तो आपका समस्या करीब करीब 20 से 30% समाप्त हो जाएगा। और निरंतरन आप अभ्यास अगर 25 से 30 दिन, 1 महीना अभ्यास कर लेते हैं तो आपका खर्राटा पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। तो आप इस 3 चीज़ को हम आगे बताएंगे, लेकिन उसके पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि खर्राटा का मुख्य 2 कारण से आपको खर्राटा होता है। पहला गला के कारण और दूसरा नाक के कारण। नाक में ब्लॉकेज है या गला में प्रॉब्लम है तो उसके कारण खर्राटा आपको आता है। और कुछ लोग बोलते हैं कि मोटापा भी एक कारण है। कारण है मोटापा, लेकिन सिर्फ मोटापा होने से खर्राटा होता है ऐसा नहीं। क्योंकि मैं ऐसे बहुत से लोगों को जानता हूँ जो मोटा है फिर भी उसको खर्राटा नहीं आता है। एक पतला आदमी भी है तो उसको खर्राटा आता है। तो यह बहुत बड़ा फैक्टर नहीं है, लेकिन नाक और गला ये 2 मुख्य फैक्टर है जो कि खर्राटा इसके कारण आता है। तो इस 2 चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम आपको और इसका खर्राटा का निदान बता रहे हैं। सबसे पहले योग के माध्यम से। तो योग में 3 क्रिया आपको करना है। पहला सिंहासन, दूसरा भस्त्रिका प्राणायाम और तीसरा आपका उज्जाई प्राणायाम। तो ये 3 चीज़ आपको हम बता रहे हैं।
तो इसमें सबसे पहले सिंहासन का जो अभ्यास होगा वो आप क्या करेंगे, जैसे आप बैठ करके पालथी मार के इस तरह से अगर बैठते हैं तो उसे भी कर सकते हैं, या नहीं तो वज्रासन एक अभ्यास होता है, उसमें आप बैठ जाएंगे और इस तरह से आगे ऐसे झुकेंगे और जीभ को बाहर करेंगे, श्वास लेते हुए इस तरह सांस लेंगे। अब जब श्वास छोड़ने की बारी आएगी तो जीभ को बाहर करते हुए सिंह के तरह गर्जना करेंगे इसे। जब श्वास छोड़ेंगे तो सिर को थोड़ा सा ऊपर की तरफ, नजर आसमान की तरफ ले जाएंगे। इस श्वास लिए 3 बार इस क्रिया को करना है, 3 से 7 बार कर सकते हैं। हम श्वास लेते हैं, फिर देखिए अब श्वास छोड़ने की बारी आई है। एक लय में बोलना है, ऐसा नहीं ऐसे करेंगे तो आपका गला जो है वो उसमें मधुरता नहीं आएगी। इस अभ्यास से एक और फायदा है कि जब आप 7 दिन 8 दिन इसका अभ्यास कर लेते हैं तो धीरे धीरे आपको लगेगा मेरा आवाज़ बोल्ड होते जा रहा है, बोल्डनेस आएगा, आवाज़ में मधुरता भी आएगी। तो एक बार फिर से देखें, एक लय से आपको श्वास निकालना है और सिंह का गर्जना करना है। एक बार देखें और श्वास ले लिए हम। तो ये 2 बार हुआ। तो फिर से एक बार देखें कि जब हम आवाज़ निकालेंगे तो थोड़ा आगे की तरफ झुकना है। इसे श्वास ले लिए, थोड़ा आगे झुकेंगे, इस तरह से। तो ये हुआ सिंहासन, या बहुत जगह इसे सिंह गर्जनासन भी बोलते हैं। तो इसका आप 3 से 7 बार अभ्यास करेंगे। इसको करने के बाद आप करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम टाइप। कपालभाति में क्या होता है, श्वास छोड़ने पर बल देते हैं ऐसे। जितना तेजी में आप श्वास लेंगे उतना, इसको बोलते हैं कपालभाति। लेकिन भस्त्रिका में क्या होता है, जितना तेजी में आप श्वास लेते हैं उतनी तेजी में आपको श्वास छोड़ना है, इस तरह से। जब इस तरह से आप थक जाएंगे श्वास लेते लेते, ये आप पर निर्भर करता है कि कितना राउंड आप कर सकते हैं। तो लंबी गहरी श्वास लेंगे, करते करते जब श्वास थक जाएंगे तो लंबी गहरी श्वास लेंगे, लंबी गहरी श्वास छोड़ेंगे। ये मेरा 1 राउंड हुआ। इस तरह से आप इसको 3 से 7 राउंड इसको भी करना है। देखिए, फिर करते करते थक गए, लंबी गहरी श्वास लेंगे, छोड़ेंगे। इस तरह से आप मैक्सिमम टाइम तक इसको करने का प्रयास कीजिए। लंबी गहरी श्वास तब लंबी गहरी श्वास लेना है, लंबी गहरी श्वास छोड़ना है। फिर अभ्यास करेंगे और जब फिर थक गए तो लंबी गहरी श्वास लेंगे, लंबी गहरी श्वास छोड़ देंगे। तो ये 2 क्रिया हुआ, पहला सिंहासन और दूसरा ये भस्त्रिका प्राणायाम। तो सिंहासन में क्या हुआ, आप देखिए गला के लिए हम किए और ये जो है नाक के लिए हम अभ्यास किए। तो नाक का अभ्यास तो है ही, ये पेट का भी अभ्यास हो जाता है। जब आप अभ्यास करेंगे तो बात समझ में आएगी। पेट के लिए आपका डाइजेशन सही नहीं है, पेट बड़ा है, उसके लिए है। आपको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम है तो उसमें भी फायदा करेगा। तो ये कपाल भस्त्रिका जो है ये नाक के लिए हम खर्राटा के उद्देश्य से करवा रहे हैं, लेकिन उसका जो है बेनिफिट ये एक्स्ट्रा है, ये सब भी लाभ आपको मिलेगा। अब क्या करना है, उज्जाई प्राणायाम। तो उज्जाई प्राणायाम को करने के लिए क्या करेंगे कि अनुभव करना है जैसे हम गला से श्वास ले रहे हैं। श्वास तो जाएगा नाक से ही, आप श्वास नाक से ही लेंगे, नाक से ही छूट जाएगा, ये तो नेचुरल है वैसा ही। लेकिन मेरा इंटेंशन जो है वो गला पर रहेगा
कि हम गला से श्वास ले रहे हैं, गला से श्वास छोड़ रहे हैं। तो इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना है कि श्वास ले करके वाइब्रेशन होना चाहिए। जैसे ऐसे श्वास लेते हुए और छोड़ते हुए आवाज भी निकालना है। बहुत सा जो एक्चुअली प्राणायाम ये जो होता है, ये सिर्फ श्वास लेते हुए आवाज हम निकालते हैं खराटा की तरह, ये उज्जाई है। लेकिन मेरा उद्देश्य है खराटा को समाप्त करने के लिए, इसलिए श्वास छोड़ते हुए भी आवाज निकालेंगे, जिससे कि ज़्यादा मेरा मांसपेशी में मसाज हो और गला के कारण अगर खराटा हो रहा है तो उसमें हमको लाभ पहुँचाए। इसलिए अगर आपको कहीं बोला जाएगा कि आप श्वास छोड़ते हुए आवाज़ निकाल रहे हैं, आप गलत कर रहे हैं, तो वो आप एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन ये बोलेंगे कि नहीं हम किसी और उद्देश्य के लिए भी कर रहे हैं, इसलिए थोड़ा इसमें चेंजिंग किए। तो एक बार फिर से देखें, लंबी गहरी श्वास लेते हुए आवाज़ निकालेंगे, छोड़ते हुए भी आवाज़ निकालेंगे। फिर से एक लाइन में। तो यहाँ जो आपको छू के बता रहे थे, एक्चुअली आप भी जब यहाँ छुएंगे तो यहाँ पूरा वाइब्रेट करता है, जब आवाज आप निकालेंगे तो पूरा वाइब्रेट करता है। तो ये 3 क्रिया आपका योग का हुआ। पहला सिंहासन, दूसरा भस्त्रिका प्राणायाम और तीसरा ये उज्जाई प्राणायाम। ये योग में 3 चीज ही आपको करना है। तो सुबह आप जो है इसको करेंगे और शाम में भी। शाम में अगर आप खाना खा लिए, नाश्ता कर लिए हैं, उसके 2-3-4 घंटा बाद आप इसको सोने के पहले अगर समय है तो कर सकते हैं, नहीं तो सुबह में आपको निश्चित रूप से इस चीज़ को करना है। अब हम आपको बता रहे हैं सुजोग एक्यूप्रेशर के माध्यम से आपको ये गला के लिए और नाक का कैसे अभ्यास आप करेंगे तो उसमें आपको फायदा करेगा। सबसे पहला ये जो है पटरा, एक्यूप्रेशर का पटरा है, तो ये विभिन्न तरह का मिलता है। आप अगर आपके शहर में नहीं अवेलेबल है तो आप अमेज़न से या फ्लिपकार्ट से आप ऑर्डर करके मंगा सकते हैं। ये एक्यूप्रेशर पटरा कहलाता है। आप सर्च करेंगे तो बहुत सा तरह का आपको सर्च में आ जाएगा, उससे आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। दूसरा क्रिया जो है, इस पर आपको सुबह में और शाम में 15 मिनट चलना है। आप नीचे रख देंगे और इस पैर को इस तरह से जैसे कदम ताल करते हैं, शुरू में हो सकता है आप 2 मिनट 3 मिनट ही कर पाएँ या 1 मिनट ही कर पाएँ। तो आपका लक्ष्य होना चाहिए 15 मिनट, मिनिमम 15 मिनट, और मैक्सिमम 20 से 25 मिनट कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कीजिएगा। तो 15 मिनट सुबह में और 15 मिनट शाम में। अगर खाना खाए हैं तो आप इसका अभ्यास 1 घंटा बाद करेंगे। भूखे पेट हैं तो आराम से कर सकते हैं, तो खाना खाने के बाद 1 घंटा बाद कर सकते हैं। भूखे पेट हैं तो आराम से कर सकते हैं। तो ये आपका 15 मिनट का लक्ष्य होना चाहिए, 15 मिनट सुबह और 15 मिनट शाम का। दूसरा जो है एक्यूप्रेशर में पैर पर आपको प्रेशर देना है। देखिए यह जो एरिया है, इस उंगली ये बाहर की तरफ नहीं, इस उंगली की तरफ ये वाली एरिया, आप जिसको खराटा आता है वो अपने हाथ से इस तरह से, इस या अंगूठा से, या फिर जिम्मी इसका आता है, जिम्मी से आप प्रेशर देंगे इस तरह से, ये तो आपको दर्द करेगा। तो थोड़ा सा आप देख लेंगे, एग्जैक्ट तो यही है,
कहीं आपका यहाँ इस जगह या इस जगह जहाँ आपको दर्द महसूस होगा वहाँ आपको 25 से 30 बार प्रेस एंड रिलीज, प्रेस 2 से 3 सेकंड रोकेंगे, रिलीज, प्रेस रिलीज, प्रेस रिलीज। तो इसको दोनों पैर में आप इस अभ्यास को करेंगे। तो आप 25 से 30 बार प्रेस एंड रिलीज करेंगे, प्रेस एंड रिलीज करेंगे। अब जो है दूसरा अकुप्रेशर का अगला अभ्यास जो है वो ये देखिए, ये एरिया जो होता है आपका, यह एरिया, ये गला का एरिया है, ये इस ज्वाइंट से इस ज्वाइंट तक, ये जो ये आपका बॉर्डर लाइन हो गया, इस तरफ भी आपका ये बॉर्डर लाइन हो गया, यानी फ्रंट का ये जो है यहाँ से यहाँ तक, ये आपका इस ज्वाइंट से इस ज्वाइंट तक आपका ये गला का क्षेत्र। आप क्या करेंगे, एक पेन से इस तरह से इसको 2 से 3 मिनट ऐसे मसाज करेंगे, इसको स्टिमुलेट करना है इस तरह से, इसको इस तरह से मसाज करेंगे 2 से 3 मिनट। अब क्या करना है, इसी एरिया में ये देखिए आपका अगर 1 इंच का डॉक्टर टेप अगर आपके पास है तो उसमें क्या करेंगे, इसको बोलते हैं क्लस्टर मैग्नेट। ये देख लीजिए, इसमें ये मैग्नेट है, इसका काला क्षेत्र इधर है और ये सिल्वर पॉइंटेड जो सिल्वर कलर का है वो आपका स्किन के तरफ जाएगा। तो इसमें ये क्या किए, काला वाला भाग को साट दिए और ये क्लस्टर ये जो सिल्वर कलर का है इस तरह से इसमें इसको ये साट दिए। अब क्या करेंगे, ये जो आपका एरिया था जहां आप मसाज कर रहे थे उस एरिया में इस तरह से इसको ये ऐसे इस तरह से इसको ऐसे रात में इस तरह से खाना खाने के 1 घंटा बाद जब आप सोने लगते हैं तो इसमें आप लगा लेंगे। तो एक दिन इसमें लगाएंगे और दूसरे दिन सेम भाग इसमें आप ये इस तरह से इसमें आप लगा देंगे। एक दिन इसमें और दूसरे दिन इसमें। तो ये गला के लिए मान लीजिए आपके पास 1 इंच वाला टेप नहीं है, ये 1 इंच का है, ये ½ इंच का है। तो ½ इंच अक्सर अवेलेबल हो जाता है, अगर नहीं है तो इस तरह से आप इसको इस तरह से 2 गो ले लीजिए और 2 गो ले करके एक दूसरे में अटैच कर दीजिए इस तरह से, ये लगभग 1 इंच का हो गया, ये 1 इंच का हो गया। अब इसमें उसी क्लस्टर मैग्नेट को इसमें ये डाल देंगे, उसी तरह से इसको ऐसे कर देंगे। अब आप बोल सकते हैं ये मैग्नेट तो मेरे पास नहीं है, तो क्लस्टर मैग्नेट करके आप अमेज़न पर करेंगे तो वो आपको मिल जाएगा। अगर अभी तत्काल नहीं है या आपके पास के मैग्नेट नहीं मंगाना चाहते हैं तो इसका अल्टरनेट है, क्या आप या तो यहाँ इस पूरे भाग को मेथी दाना से साटेंगे या नहीं तो मटर के दाना से साटेंगे। मान लीजिए मटर का नहीं तो आप चना का दाना ले सकते हैं, कोई भी मटर का हो, मेथी का हो या चना का हो, इस तरह से आप उसको साट लीजिए इस तरह से। और उसी एरिया में जहां हम आपको लगाए थे उसी एरिया में आप इसको इस तरह से साफ लीजिए। इन केस मान लीजिए आपको नींद नहीं आई है, आप रात में पहले तो स्टिमुलेट करना है पेन से इस तरह से स्टिमुलेट करने के बाद बोले हैं लगाने के लिए आपको, इसको स्टिमुलेट करने के बाद इस तरह से इस क्लस्टर मैग्नेट को या नहीं तो मेथी दाना को, मटर दाना को या चना का दाना को या मूंग के दाना को लगा सकते हैं, जो आपके यहाँ अवेलेबल है उसको आप इस तरह से साट दीजिए रात में। ये हुआ आपका गला के लिए।
अब हम आपको बताते हैं नाक के लिए। अगर इनकेस नाक में प्रॉब्लम है, नाक के कारण अगर हो रहा होगा तो उसका भी ट्रीटमेंट करना है। आप इस चीज़ को आराम से देखें। ये देखिए, ये आपका नाक है, ये आपका नाक का भाग है। और ये देखिए, आपको मार्क करके आप थोड़ा सा ध्यान दे के देखेंगे इस तरह से इसको, तो ये आपका उभड़ा हुआ लगेगा। तो वही एग्जैक्ट नाक भी देखिए मेरा उभड़ा हुआ है, तो ये मेरा नाक है। तो इस देखिए, आपको मार्क करके दिखा रहे हैं, ये भाग आपका उभड़ा हुआ, ये उभरा हुआ ये भाग हुआ। और उसी से आप उसको ऊपर ऐसे खींच देंगे तो ये पूरा नाक हो गया, ये पूरा नाक हो गया। तो इसी भाग में आपको मैग्नेट लगाना है। तो मैग्नेट जैसे ये क्लस्टर मैग्नेट हुआ, उसी तरह से स्टार मैग्नेट होता है। ये आप को याद नहीं आएगा तो फिर आप वीडियो रिवाइंड करके देख लेंगे। जैसे ये बड़ा, ये स्टार मैग्नेट होता है, जैसे इस मैग्नेट में था क्लस्टर में, उसी तरह से ये छोटा वाला, वो बड़ा रूप है, ये उसी का छोटा रूप है। तो इसका 2 स्टार मैग्नेट लेंगे और 1/2 इंच वाला टेप में इस तरह से इसको साट लेंगे। इस तरह से, और ये इस एरिया को, पहला मैग्नेट जो रहेगा वो आपका नाक के टिप्स पर रहेगा, और दूसरा मैग्नेट जो पूरा नाक के तरफ जाएगा। ये इस तरह से आप बहुत टाइट नहीं करना है, ये 2 इसको इस तरह से आप साट लें। तो एक दिन इस हाथ में और दूसरे दिन इस हाथ में। तो आप एक बार फिर से इसको समझ लें कि ये हम बायां हाथ में किए। आप एक बार देखें, आपका ये उभड़ा हुआ है, उभड़ा हुआ जो एरिया है ये आपका उभड़ा हुआ है, ये हो गया। और नाक ये बिल्कुल ये हुआ, उसके सीध में इधर ये यहाँ से यहाँ तक नाक हुआ, तो उसको कैसे कवर करेंगे? तो इसको ऊपर से इस तरह से अगर लाते हैं तो ये पूरा नाक आपका हो गया। तो इसी नाक में क्या करेंगे, ये जो हम 2 मैग्नेट अभी साटे थे उसी को, अच्छा मान लीजिए मैग्नेट नहीं है, स्टार मैग्नेट नहीं है, तो उसी तरह से 2 दाना आपका चना का या फिर मटर ज़्यादा अच्छा रहेगा, या मूंग का, कोई भी, इसको इस तरह से अगर नहीं होगा तो 1 इंच वाला टेप पर इसको साट लेंगे इस तरह से इसको। ये तो आप मूंग का, मटर का या चना का इस तरह से आप ये साट लिए, और इसको 2 बार 3 बार इस तरह से आप दाब भी सकते हैं। तो एक दिन इसमें और दूसरे दिन इसमें, फिर उसी तरह से ये गला वाला क्षेत्र में भी एक दिन, दोनों मतलब गला का और नाक का दोनों एक साथ लगा लिए यहाँ एक दिन। दूसरे दिन क्या करेंगे, फिर इसमें लगाएंगे गला वाला और नाक वाला, दोनों पॉइंट इसमें लगा देंगे, और रात में लगा करके सुबह में उसको हटा लेंगे। तो मैग्नेट आपका लाइफ टाइम के लिए होता है। ये इस मैग्नेट को या फिर स्टार मैग्नेट जो आपको अभी बताए थे, 2 मैग्नेट में से कोई भी मैग्नेट को आपको फेंकना नहीं है। ये स्टार मैग्नेट, जो ये स्टार मैग्नेट है छोटा छोटा, ये स्टार मैग्नेट है, एक तरफ आपका सिल्वर भाग, दूसरी तरफ ब्लैक है। तो ये 2 मैग्नेट जो होता है आपका लाइफ टाइम के लिए होता है, आप कभी भी इसको यूज कर सकते हैं। तो ये 2 महत्वपूर्ण भाग पर आपको योग और सुजोग एक्यूप्रेशर से कैसे ट्रीटमेंट करेंगे वो मैंने बताया। अब तीसरा जो हम बताए थे नस क्रिया के द्वारा, ये देखिए, ये एक्चुअली पंचगव्य घृत है, सूर्य केतु का नासिका औषधि लिखा हुआ है। तो ये मैं अभी यूज करता हूँ। अभी एक एक्चुअली आपको एक वाक्य बता देता हूँ। मेरी शादी जो है भिलाई में हुई है,
तो 2002 की बात है, जब मैं साउथ बिहार पटना से जा रहा था भिलाई के लिए। तो ठंड का मौसम था, मैं स्लीपर में सबसे अपर बर्थ में मैं सोया हुआ था। तो एक आदमी मेरा कम्बल जो है वो खींच लिया, खींच करके और चिल्लाते हुए बोला, आप इतना जोर से खर्राटा लेते हैं कि मेरा सोना दुभर हो गया, इसलिए आप पूरा रात। दबंग टाइप आदमी था, हमको डर भी लग गया। तो दबंग आदमी रहने के कारण डर भी गया, उसके बाद हमको शर्मिंदगी भी महसूस हुई। दूसरी बात है मानवता, कि आप जो है अपने कारण दूसरे को कष्ट दे नहीं सकते हैं, ये आपका स्वभाव होना चाहिए। तो हम सारा रात जागते रहे और आराम से जब झुकता तो भी खर्राटा आता, उसमें भी प्रॉब्लम हो जाता था। तो हम पानी का छिट्टा ले करके हम भिलाई पहुँचे थे। उसके बाद मेरे मन में आया कि नहीं, हम किसी भी तरह से उसको समाप्त करना ही होगा, नहीं तो ये बहुत शर्मिंदगी की बात है और दूसरा भी लोग प्रभावित होते हैं मेरे कारण। तो मैं इस पर पूरा अपना रिसर्च करना स्टार्ट किया। तो योग में था ही, फिर सुजो का कुप्रेशर में आया, डॉक्टर सचदेवा से, जगमोहन सचदेवा से ट्रेनिंग लिया मास्टर डिग्री का। तो उन्होंने बताया कि नहीं, जो समस्या है आपका, इस तरह से आप करेंगे तो 100% आपको लाभ होगा, और सचमुच लाभ हुआ है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप प्रयोग के तौर पर 7 दिन इसका अभ्यास करके देखिए और किसी दूसरे व्यक्ति से कहिए कि हमको ऑब्जर्व करो कि मेरा जिस दिन से आप स्टार्ट करेंगे उसी दिन बोल लिएगा कि मेरा कितना खर्राटा अभी चल रहा है, इसको तुम देखो। और 7 दिन के बाद हमको बताना कि कितना फायदा। आपको पहला दिन ही वो बताएंगे नहीं फायदा हुआ, 2 से 3 दिन में 25 से 30% फायदा आपको हो जाएगा, और 20 से 25 दिन में आपका निश्चित रूप से खर्राटा बंद हो जाएगा। एक चीज़ और, बीच में हम थोड़ा सा डाइवर्ट हो गए उधर, ये नासिका पंचगव्य घृत है। ये पंचगव्य घृत का मतलब क्या होता है, इसमें शुद्ध गाय का घी है, गाय का गोबर है, गाय का मूत्र होता है, गाय का दही होता है, गाय का दूध होता है। तो ये सब बराबर मात्रा में ले करके इसको आग में तपाते हैं, और जब सारा कुछ उड़ करके सिर्फ आपका घी बचता है तब इसे छान करके इसका उपयोग होता है। और बहुत ही चमत्कारी चीज़ है ये, मैं डर से अभी भी यूज करता हूँ इसका। बीच बीच में लोग कहें, मतलब कभी कदाल थोड़ा भी हल्का खर्राटा आ जाता है तो फिर मैं सिर्फ इसका उपयोग करता हूँ, मात्र इसका उपयोग करता हूँ, तो मेरा खर्राटा खत्म हो जाता है। ऐसे तो अब होता नहीं है। तो यह इतना चमत्कारी औषधि है, इसका मैं प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। और अगर आपको इस मंगाना होगा तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर हम अपने डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, उसमें आप बोलेंगे तो हम इनका नंबर आपको दे देंगे और उनसे आप कंसल्ट कीजिएगा। तो एक्चुअली हरियाणा की कंपनी है ये, तो वहाँ से मैं मंगाता हूँ ऑनलाइन, तो वो आपको दे देंगे। दूसरा, इसका सबसे बहुत ही अच्छा लाभ ये है कि जिसको डिप्रेशन है, एंजाइटी है, क्रोधी स्वभाव है, तो मन को ये शांत कर देता है। आयुर्वेद में बोला गया है, नासा ही शीर्षो द्वारा, मतलब सिर का जो द्वार है वो नाक से स्टार्ट होता है, और यह लिपिड जो है, यह वसा जो है ब्रेन को चाहिए, तो जब वो ब्रेन को मिलता है तो मन शांत भी होता है। तो खर्राटा में तो फायदा करता है, इसमें भी फायदा करता है, इसलिए ये 2 in 1 है, तो इसका उपयोग करें। तो फिर से हम रिवाइज एक बार कर देते हैं। सबसे पहले अच्छा, एक चीज़ हम बताना भूल गए कि ये जो नस क्रिया करना है आपको, तो सबसे पहले क्या करना है, मान लीजिए कि थोड़ा सा गर्म पानी लेकर के भाप लेना है। सुबह में थोड़ा सा तौलिया वगैरह ऐसे ओढ़ लेंगे, ओढ़ने के बाद 1 से 2 मिनट तक भाप लेंगे। भाप लेने से क्या होगा, ये थोड़ा रास्ता आपका क्लियर हो जाएगा। अगर यह इसको जो है थोड़ा सा गुनगुना करना है, गर्म थोड़ा सा जब रहता है ना, तो ये ब्रेन सफाई भी नाक का बहुत अच्छे से होता है और ब्रेन तक इसका इफेक्ट जाता है। इसलिए इसको गर्म करने का एक तरीका है, या तो अभी गर्मी का मौसम है, सूर्य के
धूप में रखेंगे तो तुरंत पिघल जाएगा, गर्म भी हो जाएगा। 5 से 10 मिनट रखेंगे तो नहीं, तो आग पर नहीं रखना है। आप ध्यान देंगे थोड़ा इसका गुणवत्ता समाप्त हो जाता है डायरेक्ट आग में इसे करने से। अगर आपको सूरज का रोशनी नहीं है या वहाँ नहीं रखना चाहते हैं तो कटोरी में या किसी भी पात्र में आप थोड़ा सा पानी को गर्म कर लें और उसमें इस हल्का पानी को गर्म करके इसको छोड़ दें, तब ये धीरे धीरे अपने गर्म भी हो जाएगा और लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। तब तो उसमें दो बूंद सुबह में भाप ले करके डालना है, फिर दोपहर में बिना भाप लिए डाल देना है। तो आप अगर कहीं नौकरी पेशा वाले हैं तो आप अपने लंच बॉक्स वगैरह ले जाते हैं तो उसमें रखिए या कहीं भी रखिए, और दोपहर में उसमें 2 से 3 बजे के बीच उसको डाल लीजिए। फिर रात में जो आप डालेंगे तो रात में आप फिर से आप भाप लेंगे 1 से 2 मिनट के लिए, तब फिर इसको डालेंगे। तो मतलब आपका जो प्रोग्राम होना चाहिए, सबसे पहले इस पटरा पर 15 मिनट के लिए आपको चलना है, इस तरह के पटरा पर। फिर आपको योग का अभ्यास सिंहासन और भस्त्रिका और उज्जाई प्राणायाम 3 ये करना है। और सुबह में नस्य क्रिया कर लेना है भाप लेकर के, फिर दोपहर में नस्य क्रिया कर लेना है। फिर आप शाम में जब आएंगे तो फिर योग का क्रिया कर सकते हैं तो करेंगे, नहीं तो पटरा पर आपको निश्चित रूप से चलना है 15 मिनट। पटरा पर चलने के बाद आप रात्रि में जब खाना खा लेते हैं तो ये यहाँ आप स्टूमुलेट करेंगे पहले 1 घंटा बाद। स्टूमुलेट करने के बाद इसमें आप ये क्लस्टर मैग्नेट या फिर मेथी का दाना या मटर का दाना या चना का दाना या मूंग का दाना जो अवेलेबल होगा, डॉक्टर टेप से आप उसको साट लेंगे, और यहाँ भी और यहाँ भी। उसके बाद फिर से आप भाप का क्रिया करेंगे 1 मिनट से 2 मिनट के लिए, और नस क्रिया करते हुए आप सो जाएंगे। तो नींद भी, इसको नस क्रिया करने से नींद भी अच्छी आती है। अगर आप कभी सुने होंगे यूट्यूब वगैरह में, खास करके कि आप 2 बूंद घी का लेते हैं तो नींद भी अच्छी आती है। तो सचमुच नींद भी अच्छी आती है। हम तो करीब 1.5-2 साल से इसका प्रयोग कर रहे हैं, तो नींद भी अच्छी आती है इससे। तो आपको इस तरह से आप करें तो अगर इसमें तो कोई मेडिसिन है नहीं, सिर्फ अभ्यास है। इस अभ्यास को करें, कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है इसका। तो उपयोग के लिए आप 7 दिन ट्राई करके देख लीजिए, अच्छा रिजल्ट आएगा। और फिर जब आप इस चीज़ को सीख लेते हैं तो टाइम टू टाइम आप करते रहेंगे। 1 महीना के अंदर आपका निश्चित रूप से खर्राटा बंद होगा। और जब बंद होगा तो आप हमको कमेंट करके बताएंगे, आप हमसे संपर्क करें। ऐसे मैं जो है डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी, जो अभी विख्यात हैं, पूरा विश्व में विख्यात हैं, उनसे DIP डाइट और उनका कोर्स भी मैं किया हूँ। और सूजों का कुप्रेशर और योग के द्वारा किसी भी तरह का शारीरिक हो, मानसिक समस्या हो, उसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट होता है। सिर्फ आप डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी का वीडियो अगर देखेंगे तो बात समझ में आएगी। बहुत सा प्रॉब्लम तो DIP डाइट से ही समाप्त हो जाता है। फिर आप योग और सूजों का कुप्रेशर की क्रिया जब करते हैं तो कोई भी तरह का प्रॉब्लम आपके शरीर के अंदर नहीं रहेगा। और अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा, उपयोगी लगा, तो मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए और मेरे चैनल पर डिस्क्रिप्शन में आप वीडियो देख सकते हैं। पेट सफाई के लिए मैं अभ्यास बताया हूँ, गठिया निरोधक के लिए अभ्यास बताया हूँ, और एक कंप्लीट 60 मिनट का वीडियो मैं योग पर दिया हूँ, जिसमें आसन है, प्राणायाम है, मेडिटेशन है, सारा कुछ 60 मिनट में बताया हूँ। उसमें आप सेलेक्ट करके अपना उपयोग, सूर्य नमस्कार भी है उसमें। गठिया के लिए पवन मुक्तासन भाग 1 हम लोग करवाते हैं, जिसमें कि पूरा ज्वाइंट फ्री हो जाता है। प्राणायाम है, तो सारा इस 60 मिनट का वीडियो उसमें डाले हुए, तो उसमें आप देख सकते हैं। तो अगर वीडियो मेरा अच्छा लगता है और उपयोगी लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे मेरा वीडियो और भी आते रहेगा। तो तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।